दोस्तों कल जो हमने एलजी का एसी चेक करके गया था जिसमें वो डिस्चार्ज वाला लाइन से लीकेज था, वो हमने नया फ्लायर नट बना के लगा दिया है और अभी इसको वैक्यूम कर रहे हैं। इसका फुल वीडियो चैनल पर है, आप चाहे तो जाके देख सकते हो। यहाँ पर हमने वैक्यूम लगा दिया है और यहाँ पर देखिए वैक्यूम हो गया है। करीब इसमें 40 मिनट तक वैक्यूम करेंगे, उसके बाद इसका गैस चार्जिंग करेंगे। और यहाँ पर ये वाला नट लीक था, इसको हमने नया से करके फिर से लगा दिया है, अभी कोई लीकेज नहीं है।